बारे में बात कर रहा था। ये चिड़िया है जो देखने में तो आपको बिल्कुल अलग सा लग रहा होगा, लेकिन डेफिनेटली इस पे वर्क चल रहा है, रिसर्च चल रहा है। और अच्छी ख़ास बात यह है जब ये आसमान में उड़ेगी ये चिड़िया, ये पक्षी, तो जो 100% जो नेचुरल सा ये जो है लगेगा। और जो है जो बहुत सारे चिड़ियों को जो है स्पाई के तौर पर जो यूज़ किया जा रहा है उसको जो है ये काउंटर करने वाला है। ये हमारे देश के जो है होनहार इंजीनियरों ने इस तरह का काम को अंजाम दिया है। तो सलाम है ऐसे इंजीनियर्स को जो इस तरह का काम को अंजाम दे रहे हैं। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो, तब तक के लिए आप लोगों से विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत। चैनल पर नहीं होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।